अगर सब खोलते हैं साफ़ करते हैं तो फिट कैसे किया जाए आपको दिखाते पड़ेंगे। सबसे पहले ये ओरिंग है, ये ओरिंग इस तरह से लगेगा, ठीक है। ये ओरिंग यहाँ पे इस तरह से लग गया। उसके बाद ये फ्लेंच कहते हैं हम इसे, ये फ्लेंच यहाँ पे इस तरह से लगेगा, ठीक है। बिल्कुल आसानी से इस तरह से फ्लेंच लग गया। उसके बाद ये एलन की बोल्ट है 5 नंबर का, बोल्ट को यहाँ डालेंगे और आराम से एकदम फंसा देंगे। टाइट नहीं करना, सिर्फ फंसाना है। दूसरे वाले को इस तरह से डालेंगे, ठीक है। उसके बाद टाइट कर लेंगे, दोनों फंस गया। उसके बाद इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे। ये टाइट हो गया। उसके बाद जो ये वाला सेंसर है, ठीक है, इस सेंसर को हम यहाँ पे लगाएंगे इस तरह से। ये इस तरह से लग गया है, तो इसके लिए हमें इसका जो स्क्रू है, ये स्क्रू यहाँ पर डाल देंगे। फिट हो चुका। अब ये वाले इसको हम इस तरह से यहाँ पर डाल देंगे। तो इसमें जो है पतला पतला स्क्रू आता है, ठीक है, पतला पतला स्क्रू आता है। तो ये वाला नहीं है, छोटा वाला है ये वाला। ये पतला पतला स्क्रू इस तरह से लगा देंगे। ये वाला हो चुका है। ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब बारी आती है इसकी। तो इसको हम सबसे पहले हम इसे यहाँ डालें। उसके बाद ये स्प्रिंग इसको यहाँ पे आ रहा है। ये स्प्रिंग आने के बाद यहाँ पे 2 रबर का ओरिंग है, ठीक है। ये ओरिंग इस तरह से, ये एक ओरिंग, ये दूसरा वाला। ये ओरिंग अच्छे से बैठना चाहिए, ठीक है। ओरिंग अगर नहीं बैठेगा तो प्रॉब्लम आएगी गाड़ी, यहाँ पेट्रोल लीक करेगा। उसके बाद फिर इस तरह से बैठा के यहाँ से दबा के, ठीक है, ये बैठ चुका है। यहाँ से दबाए रखें, दबाने के बाद ये स्क्रू डालेंगे यहाँ पर। दबाने के बाद ये स्क्रू डाल के तो अच्छे से बैठाना होगा, ठीक है। बिना बैठाए टाइट नहीं कीजिए, वरना टूट जाए, खराब हो जाए। हो गया 3 4 1 5, 5 स्क्रू है। 5 स्क्रू को इस तरह से लगा देंगे। ये बैठ चुका अच्छे से। अब इसे टाइट कर लेंगे इस तरह से। ये ओके हो चुका। अब इस तरह के बाद इधर में ये जो है इस तरह से बिठाएंगे, ठीक है, लग गया। उसके बाद इस यहाँ पे घाट है, ठीक है, इसमें फंस जाएगा इस तरह से। फंसने के बाद चल जाएगा नीचे इस तरह से। ये भी हमारा लग चुका है। अब यहाँ पे ये एलंकी बोल्ट जो 5 नंबर का, इस एलंकी बोल्ट को फंसा देंगे इस तरह से। एलंकी बोल्ट फंस चुका है। अब ये जो पत्ती है, इस पत्ती को इस तरह से डालना होगा यहाँ पे। पत्ती को डालने के बाद स्क्रू डाल देंगे इस तरह से। ये स्क्रू डालकर
फंसा लेंगे इसको। टाइट नहीं करना है, सिर्फ फंसाना है, ठीक है। एक ऊपर किया, ये दूसरा वाला जो है इसे फंसा लेंगे इस तरह से। उसके बाद ये तीसरा वाला जो है जब तीनों फंस जाए उसके बाद टाइट कर लीजिए। एक, दो, तीन। ये भी हो गया। अब उसके बाद जो है मोटर को, ये मोटर है, इसे यहाँ पर डाल दें। मोटर हमारे अंदर चला जा चुका, ठीक है। उसके बाद इसको बहुत ही आसानी से, बिल्कुल आसानी से इसको जो है ठीक है, ये हमारा सेट हो चुका है, बिल्कुल ओके। अब ये जो है फिल्टर कहते थे, ये फिल्टर यहाँ पर लगे। ये सेट नहीं हुआ, एक गलती से हमने कर दिया। गलती से हमने ये किया कि इसके अंदर एक वाशर लगता है, ठीक है। इसके अंदर गलती हमने ये किया, इसके अंदर एक वाशर लगता है, वो वाशर हमने नहीं लगाया। ये जो वाशर है, ये वाशर में देखिए घाट बना है, ठीक है। तो वाशर में घाट बना है, बिल्कुल आसानी से लग सकता है वाशर, इसमें गलती नहीं हो सकता है, ठीक है। वाशर बिल्कुल आसानी से लगा सकते हैं, गलती नहीं हो सकती, घाट बना है। लॉक हो चुका इस तरह से, ये भी लॉक हो चुका। अब ये जो मोटर है हमारा फिर दो, ये भी दोनों बिल्कुल ओके हो चुके। फिट कीजिए और थैंक फॉर वॉचिंग। इस तरह की वीडियो अगर आपको चाहिए तो हमारे चैनल से जुड़े रहें, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे चैनल में अगर पहली बार सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।